वन टू तापरे बड़ा नोनु कैमरा को नोनु है 1 2 कह दियो 1 2 3 4 5 6 हाँ तापरे 10 7 3 7 परे 7 तापरे 8 8 9 10 9 10 बड़ा ना 10 हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग मो सुस्ती वेलकम करुँची आपण को मो चैनल को आज आज है गुरुवार आज आमर भेज लंच बनी नहीं सॉरी बनब आज कौन बनब से गोटे ऑथेंटिक ओडिया रेसिपी मैं गोटे नुआ स्टाइल करी तो आपको से रेसिपीटा आज शेयर करी देखु मो पुआ आज सका सका शोई पड़ी देखी दिखाँ पूरा निदर अच्छे बेसी चलते से शोची तो ये लंच रेसिपीटा देखीदे आज आपन को देखी एवं किसी कहबिनी चलते देखीदे तापर पुणी आपण मान संगे मो कथा हेबी तो फ्रेंड्स ये मु आलू बैगण कदली कखारू नहीं जाइए पियाज रसुण अदा छेचा टमाटो छोट छोट दुटा काटिकी रखी आज आम सतुला आ कंचा लंका भी रखी आज आम सतुला गोटे नुआ स्टाइल बनवा आपड़ केमती अलग अलग स्टाइल बनाऊे बहुत माने प्रोसेस रे बन जी जमी बन पारा तो मुझे कड़े तेल नहीं जाइए मुझे जो अलग उपाय आपण मानक शिखेबी सतुला यहाँ मो बड़ी नहीं गली सतुला बड़ीर माने बड़ी पकड़ा फ्लेवरटा बहुत भल आसे तो मु अल्प टिके तेल नहीं कि गरम है बड़ी की भाजिकी भल भाव में रखीदेवी फास्ट रू बड़ी भाजीदे आमको सुविधा ये बड़ी मुझे भाजिकी रखीदी तापरे मु तो परिबा जो टमाटो पियाज जहाँ जमी दरकार मैं आगुरी नहीं जाइए तो ये मु कड़े अल्प टिके तेल दे दीजिए तेल पकईदेला से मुझे जीरा और लंका जीरा और लंका होगला आम से पकईदे जो चॉप करके रखी मु पियाज से पियाज को पकईदे पियाज को भल भाव में भाजवा आपण सतुला को मु तो 2-3टा प्रोसेस रे सतुला करे एटा रुटी संगे मु यही प्रोसेस रे कले रुटी संगे एटा टेस्टी थाए तो आपण थरे यही प्रोसेस रे करके ट्राई करंतु बढ़िया टेस्ट रहिबो एटा तापर पियाज को आम ये भल भाव में भाजीदबा गोल्डन ब्राउन है पर्यंत देखो ये पियाज गोल्डन ब्राउन हो गला तापर मुझे गोटे छोट बुदा रसुण आ टिके अदा काटिकी छेचिकी रखी थी तापर ताकू से मिसईदबा तापर रसुण अदा भल भाव में भाजीदबा तापर रसुण अदा भाजी होगला आम जो चॉप करके टमाटो रखी थे मुझे छोट छोट 2टा टमाटो नहीं आपणकर परिबा को देखिकी टमाटो देवे जदि आप अधिका परिबा नियंती तो बड़ बड़ टमाटो ने मो छोट टमाटो 2टा नहीं पकईकी भल कि नरम है जाए भाजीदबा मैं अल्प टिके पानी देती कहीं तलू टिके लगी लगी टाइप मत लगे मुझे अल्प टिके पानी दे दीजिए तापर पानीटा देदेले टमाटा भी नहींजीव जल्दी तापर मुझे देदेली लुण लुण आप स्वाद अनुसार देवे आ हलदी अल्प टिके पकेले भी चलो एक्चुअली एमती जो पानी सतुला कराए तो से हलदी दिया हुए किंतु ये अल्प टिके हलदी देती तो कलरटा भल आसो तापर मु प्रथम कंचा लंका देती तो लंका गुंड किसी पड़ोनी जदि आप अधिका राग खाया पसंद करते तो लंका गुंड देवे कि कंचा लंका मुझे 2टा आगुरी पकई तो से मुझे लंका गुंड पकईलिनी न पकईले भी किसी फरक एत पड़ोनी लंका गुंड न पकईले चलो कहीं कंचा लंकाटा आगुरी पड़ी
तापर ताको आम भल भाव भाजीदवा। भल भाव देखो से भाजी होगी तेल छाड़देला। तापर आम एदेवा पानी पानीटा आपण निज परिवा को देखिकी माने जेतिकी सिझिब तापर बड़ीटा भी टिके पानी टाणिब तेणु टिके अधिका पानी देथिबा। टिके अधिका पानी देले बड़ीटा पकेदेला परे से पुणी पानी सोक करि नब। तापर एटा बेसी जुक हबनी। एटा को केवल गरम गरम ही रोटी सांगे खाइबे तो बहुत टेस्टी रहिबो। टिके पानी देदेली बड़ीटा पड़ो तो मत टे पानी कम लगे तो मुझे पानी दे देकी एटा कवर करदेली। देखो ये पानी रे भल भाव बॉयल आसीगला। ये मु पकईदेली आमर जो परिबा काटिकी रखी थी एथरे आपण सारू ऐड करें आपण पाखे जहाँ भी ग्रीन वेजिटेबल थी सब आप ऐड करें। मो पाखे जो जो वेजिटेबल अवेलेबल थी मुझे करदेली। तापर पकई देकी आम या सांगे सांगे पुणी आउ थे कवर करदबा। कि समय कवर कला परे देखंतु पानी माने परिबाटा सिझी सिझी आसलानी टिके टिके। ये देखो माउटा को आपको देखई दौची पूरा सिझी गलानी। तो आमर एतिकी पानी रे आमे बड़ीटा पकेले बड़ीटा भी किछि पानी सोक करिवो। आउ एठी मु बड़ीटा भी पकई देछि। बड़ीटा जो आगुरु तेल रे अल्प तेल रे भाजिकी रखी थी तापर बड़ी 2 मिनिट 3 मिनिट हो गला परे आमे गैस रो फ्लेम को ऑफ कर दबा। तापर से गरम रे तार से बड़ी ऑटोमेटिक पानी सोक कर नब। तापर आज मोर लंच देखंतु रुटी एठी आगुरु बनै के रखिछि। आउ ये बनिगला आमर संतुला। आज होछि ये मोर लंच। हेलो फ्रेंड्स एबे मु रोषे सारी सारे ठाकुर पूजा भी कर सारे। एबे 12टा पाखापाखि टाइम है। आपण मनकर रोषे सरी नथिबो चलीथिबो किंतु मैं आज टिके जल्दी आज विशेष किछि रोषे करिनी। आज गुरुवार साधा। तापरे काली रात रे मु माछ तरकारी संगे राइस बनैथिली तो सेति पय आज दिन बेले रोटी बनैदेली। आउ ये नाहंती आसिले आमे लंच करबो मिसिकी। आउ पुओ तो देखेली सोई पड़िछि आपनको ए पर्यंत भी उठिनी ता देहटा भल नथिला टायर्ड हेतला तो टिके अधिका समय बे सोची। आउ आपण मानको ए रेसिपीटा केमती लागिला मते कमेंट करके जणेबे। आउ आपण ए वीडियोटी को लाइक कर देबे। आउ आपनको फ्रेंड्स और रिलेटिव मानक संगे को शेयर करंतु। आउ जदी आपण माने ए चैनल रे नुवा ताहले ताको सब्सक्राइब करिया को जम्मा भी भूलिबेनी। आउ आज आपणको घरे सब कौन कौन रोषे कर कौन सब आइटम कर भेज रे स्पेशल तो मत कमेंट करके निहाती जणाइबे। आज वीडियोटा को बेसी लंबा करूनी। नेक्स्ट वीडियो आपन संगे पुणी देखाबे। आज राति रे जदि किछि स्पेशल बनैली तो आपण मानक संगे शेयर करिवे वीडियोटी। कौन बनइबे पर्यंत डिसाइड हेनी आसला परे जहाँ कहबे से अनुसार बनइबो। तापरे आज पई एतिकी रखुची। आ नेक्स्ट वीडियो रे पुणी आपण मानक संगे देखा हबो। नमस्कार।